सारा लगाने से। ये अभी टर्निंग टूल जो है अपना टर्निंग ऑपरेशन कर रहा है, टर्निंग ऑपरेशन कर रहा है। टर्निंग टूल जो है टर्निंग ऑपरेशन कर रहा है अपना। ये टर्निंग टूल जो से ऑपरेशन करके जाएगा, उसके बाद नेक्स्ट टूल आएगा। ये अपने जितना भी इसको 2 टाइम का 3 टाइम का कट लगाने के लिए हमने इसमें प्रोग्राम भरा है, उस प्रोग्राम के अनुसार ही ये अपना टूल रनिंग पोजीशन में है और अब ये अपना टर्निंग करने के बाद वापस अपने होमिंग पोजीशन पर जाएगा। होमिंग पोजीशन पर जाने के बाद थ्रेडिंग टूल अपना प्रोसेस तरीके से वापस आएगा और अपना चूड़ियां काटना आरंभ करेगा। थ्रेडिंग टूल आएगा अभी। ये देखिए धीरे धीरे टूरेट हेड से थ्रेडिंग टूल आ रहा है और चूड़ी काटना आरंभ करेगा। ये देखिए ये चूड़ी काट रहा है टूल। ये थ्रेडिंग ऑपरेशन चल रहा है। जो टाइमिंग और जो प्रोग्राम जितनी गहराई में और जितनी लंबाई में चूड़ी काटने के लिए सीएनसी पर दिया गया है, उसी के अकॉर्डिंग उतनी लंबाई में ये अपना थ्रेडिंग प्रोसेस से अपने सही तरीके से थ्रेडिंग ऑपरेशन कर रहा है। और इसके ऊपर जितना टाइमिंग और जितनी फिनिशिंग के लिए इसके ऊपर जितने भी कट लगाए गए हैं, कितना इसमें टाइमिंग प्रोग्राम भरा गया है, उसी के अकॉर्डिंग ये अपनी चूड़ी की गहराई पूरी करेगा। आज ये हमने नया, मैं अपने जीआई सर को इसके बारे में बता देना चाहता हूं कि आज एक नया प्रोग्राम मैंने सीएनसी मशीन के ऊपर अपना सेव करके और नया ऑपरेशन एक बच्चों को एक डेमोन्स्ट्रेशन सीएनसी मशीन पर दोबारा से आज दे दिया है। कृपया इसको आप अपना देखें। और इन बच्चों ने सब ने अपना ये सारा का सारा प्रोग्राम आज सीख भी लिया है और समझ भी लिया है किस प्रकार से मशीन के ऊपर प्रोग्रामिंग करनी है, किस प्रकार से मशीन के ऊपर अपना थ्रेडिंग प्रोसेस ये जो चल रहा है सीएनसी मशीन के ऊपर, ये चूड़ियाँ अपना थ्रेडिंग टूल अपनी गहराई करते हुए पूरी कर रहा है। और नेक्स्ट जॉब जो है हम अपना सीएनसी मशीन के ऊपर ही बच्चों से करवाएंगे ताकि हमारे बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा सीख सकें और ज़्यादा से ज़्यादा सीख के हमारे जो है ना आगे स्टेट लेवल नेशनल लेवल पर प्रथम स्थान प्राप्त करें। इस वजह से हमने ये जो है ना पहले से ही एडवांस में बच्चों को डेमोन्स्ट्रेशन सीएनसी मशीन पर दिया है। जैसा कि मैंने सभी को बताया हुआ है, सीएनसी मशीन बेटे एक कंप्यूटराइज मशीन होती है। कंप्यूटराइज मशीन सीएनसी का मतलब कंप्यूटराइज न्यूमेरिकल कंट्रोल। जैसा कि आपको बताया है, जो प्रोग्रामिंग जो इसके ऊपर जो हमने टाइमिंग प्रोग्रामिंग ये दी है सभी अल्फा बीटा वर्ड से सेव होते हैं और अपनी मशीन की एक्यूरेसी 0.01 mm की एक्यूरेसी होती है। 0.01 mm बहुत ही हल्का सा, जैसे हम अपने सिर का बाल होता है, इसकी भी ज़्यादा मोटाई है, इससे भी कम होती है। और यह अपना
मास प्रोडक्शन मशीन है। कौन सी मशीन? मास प्रोडक्शन। मास प्रोडक्शन का मतलब ये बहुत ही अत्यधिक उत्पादन मशीन है। इसके ऊपर हम अधिक उत्पादन में पार्ट्स तैयार करते हैं और अपना जितना हमने इसमें टाइमिंग प्रोग्राम दिया है उसके अनुसार ही ये अपना जितनी हम इस पे फीड देंगे थ्रेडिंग ऑपरेशन करने की, उतने ही प्रोसेस ढंग से ये फटाफट अपना थ्रेडिंग ऑपरेशन करता है। जैसे ही हम 40 पे देंगे वैसे ही अपने ये काम करता है। तो आज आपको जो है ना थ्रेडिंग ऑपरेशन के बारे में और प्लेन टर्निंग ऑपरेशन के बारे में सीएनसी मशीन पर आपको बता दिया गया है। और अपनी मशीन सही ढंग से अपना उचित तरीके से काम कर रही है। फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के सभी बच्चों ने आज अपना ये डेमोन्स्ट्रेशन देखा और इसको समझा और इसको सेव करना है। और सभी ने अपने अपने मोबाइल में अपने अपने जो मोबाइल में सेव रखना है और इसको देखना है कि भाई किस प्रोसेस ढंग से हमने इस प्रोग्राम को किया है। ठीक है, अभी ये कंप्लीट होने जा रही है। जो तुम्हारी जैसे ही कंप्लीट हो जाएगी टूल वापस ही अपना होमिंग पोजीशन पर चला जाएगा और होमिंग पोजीशन पर जाने के बाद मशीन का प्रोग्राम रुक जाएगा, स्पिंडल बंद हो जाएगा और सारा का सारा प्रोसेस ढंग से अपना सब तरीके से अपना काम रुक जाएगा। जब चाहे कोई भी ऑपरेशन हम कर रहे हैं तो उस समय अपना कूलेंट का इसके ऊपर होना बहुत ज़रूरी है। कूलेंट सही ढंग से प्रोसेस तरीके से इसके ऊपर पड़ना चाहिए। देखिए होमिंग पोजीशन पर चला गया अपना थ्रेडिंग टूल और अपना ये प्रोग्राम बंद हो गया। अब ये अपना जॉब कंप्लीट हो गया है और ये अपना थ्रेडिंग प्रोसेस से अपनी जॉब के ऊपर अच्छी तरीके से फिनिशिंग की जो है ना चूड़ियाँ तैयार हो गई हैं। ये नया एक्सपेरिमेंट अभी हम इसको चक्के से बाहर निकालेंगे। अभी आपको पता होना चाहिए भाई हम किस तरीके से अपने चक्के से बाहर निकालेंगे मशीन से। अभी इसको बाहर निकालेंगे। ये जो नया बोल्ट है हमने आज अपना आप सबको सीएनसी मशीन पर किस प्रकार से तैयार करना है। अब हम इसके ऊपर जितनी लंबाई में हमने एक बोल्ट का हेड तैयार करना होता है उसकी लंबाई के अकॉर्डिंग पिछले हिस्से पर अपना 6 भुज आकार का जो है बोल्ट आपसे फाइलिंग करके और आपसे क्या नाम है एक्साइन करके 6 भुज का बोल्ट आप तैयार करवाएंगे। और ये बोल्ट आपका किस साइज़ का है इसके ऊपर हमने ब्रिटिश थ्रेड काटी हैं। ब्रिटिश ये साइज इसका 1.25 इंची है। 1.25 इंची का ये जिस प्रकार से मार्केट से हम खरीदते हैं, हम दुकानदार को जाकर बोलते हैं कि भाई हमें 1.25 इंची का बोल्ट चाहिए, तो वो 1.25 इंची का बोल्ट देता है। वो भी हमारे सीएनसी मशीन पर अन्य मशीनों पर तैयार होते हैं। लेकिन यहाँ पर अपने पास राउंड जॉब है, राउंड जॉब को ही हम हेक्सागोनल बनाएंगे और एक पीस ऐसे तैयार करके दिखाएंगे कि भी हमारा बोल्ट हम यहाँ पर हर प्रकार से अपनी थ्रेडिंग भी काट सकते हैं और बोल्ट का हेड भी तैयार कर सकते हैं। ये आज आपको सीएनसी मशीन के ऊपर कंप्लीटेड बोल्ट बनाना सिखा दिया है। नेक्स्ट जॉब अब आप सभी ने अपनी सीएनसी मशीन पर तैयार करनी है और सेकेंड ईयर के बच्चों ने भी अब अपना देख लिया है, फर्स्ट ईयर के बच्चे भी इसमें शामिल हैं, सभी बच्चों ने इसका डेमोन्स्ट्रेशन देख लिया है। तो जब मशीन पर अपना काम हो जाए, काम होने के बाद मशीन के स्विच को बंद कर देना है। स्विच बंद कर देने के बाद मशीन की अच्छी तरह से सफाई करनी है। सफाई करने के बाद इसको सही प्रोसेस ढंग से जिस प्रकार से हम कंप्यूटर को बंद करते हैं उसी तरीके से हमने इसको बंद करना है। जैसे हमने यहाँ से इसको बंद कर दिया सफाई करने के बाद, फिर उसके बाद हमने इसके पीछे मेन स्विच है, बंद करिए भाई, पीछे से इसका एक लाल स्विच है उसको बंद करिए। अभी अपना यहाँ से बंद हो गया। उसके बाद फिर यहाँ से आपका स्टेबलाइजर है, स्टेबलाइजर से इसकी लाइट को बंद करिए, ये बंद हो गया। उसके बाद फिर आप अपना एमसी बॉक्स से इसका मेन स्विच बंद कर दीजिए।
इस प्रोसेस से आपने सीएनसी मशीन को चलाना है और इसकी देखरेख अच्छी तरीके से करनी है। आज आपने सबने इसके बारे में समझा, सीखा और सभी बच्चों ने आप इसके बारे में जानकारी ली। भाई सीएनसी के ऊपर भी हम किस प्रकार से बोर्ड तैयार करते हैं। सीएनसी मशीन में हम जिस प्रकार का प्रोग्राम भरेंगे उसी अकॉर्डिंग वो काम करेगी, चाहे वो टर्निंग का है, चाहे टेपर टर्निंग का है, चाहे प्लेन टर्निंग का है, चाहे वो ऑपरेशन थ्रेडिंग ऑपरेशन है। आज फिर दोबारा से इस मशीन को रोटेशन में उसी पोजीशन में, पहले वाली पोजीशन में, जो कि 1 साल पहले हमने काफ़ी पीस बनाए थे इसके ऊपर, आप फिर नया प्रोग्राम भर के और नए पीस तैयार करना आज आप सबको डेमोन्स्ट्रेशन दे दिया है। इसके लिए अभी मुझे उम्मीद है कि आप सबने सीख लिया होगा, समझ लिया होगा। इसके लिए अभी आप अपना इसको थ्योरी की प्रैक्टिकल की कॉपी में भी उतारेंगे और इस प्रोग्राम को लिखेंगे। ठीक है बेटे? डेमोन्स्ट्रेशन देना, अभी ये जाएगी वीडियो।